सो हेलो गाइस एंड वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल मोबाइल हेल्पर। आज के वीडियो में बात करने वाले वीवो Y28e 5G के फ़ोन में वॉल्यूम प्रॉब्लम सोल्व कैसे करेंगे। जैसे आवाज़ बढ़ाना चाहते हो फ़ोन में तो कैसे बढ़ाओगे, इस वीडियो में लाइव करके बताएंगे। देर के बिना सेटिंग को ओपन करना, आपके सामने ऐसा इंटरफेस होगा। यहाँ पे देखने को मिलता है आपको थोड़ा ऊपर की तरफ स्क्रॉल डाउन करना है, साउंड एंड वॉल्यूम का ऑप्शन, इस पर आपको क्लिक करना। इस पर क्लिक करने के बाद ऊपर की तरफ थोड़ा स्क्रॉल डाउन करना है। थोड़ा सा आप ऊपर की तरफ जैसे स्क्रॉल डाउन करते हो, अगर ये ऑप्शन को ऑन कर देते हो, यहाँ पे ध्यान देना है। जिसे ये ऑप्शन को ऑन करके यहाँ से वॉल्यूम बढ़ाते हो, यहाँ पे वॉल्यूम बढ़ जाता है। यहाँ पे मैं एक बार फिलहाल आपको बता देता हूँ, अगर इस तरह से ऑन करके बढ़ाओगे तो 150% वॉल्यूम बढ़ेगा। यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे आपको एक सिंपल दिखाई दे रहा है। इसके बाद यहाँ पे वॉल्यूम का कम आवाज़ कर सकते हो, बढ़ा सकते हो। अगर हमारी वीडियो यूजफुल लगे तो लाइक कीजिए।